Hi, good morning, my dear student. Today we are going to discuss your class 8 SST, chapter 8, Civilizing the Native, Educating the Native. Class 8 SST, chapter 8. Civilizing the native, educating the nation. My dear, if you have remember about my previous class, where we studied the topic of this chapter, the different topic and the different points, especially the natives and the nation. These two words, which is very important, again and again, I suggest you that you have to focus the two word, the natives and the nation. When India was became the part of British Empire, Britishers felt that we should launch a new education policy. We should establish a very important education system which is fruitful for us. And I hope ki you have remember, I told you about the book Dispatch, and I told you, I taught you in my previous class about the Macaulay Minutes. You should never forget that what happened with the Indian schools. And if you will minutely observe about Adams' report, then you can easily understand that the Indian schooling system that was developed for Adams became so astonished having seen that the condition of Indian schools. He wrote in his reports, Adams wrote about the Indian schooling system. According to him, that Bengal and Bihar's the different districts and the different villages, which was absorbed by me, where I had seen the various schools that was situated in the every and each villages. According to Adams, at least one school was set up in the one village where the one teachers who look after this school, neither he provide the education facilities for the student, but also he tried to continue this system generation to generation. Adams explained that even in Indian schooling system, there were no proper syllabus, there were no buildings, no furnitures, chairs, table, bench, roll call registers, annual examinations, blackboard, and these type of initial requirement which is important for the school. Even if Indian school was running on, it was continuing, it was what, functioning properly. Fee structure that was flexible.
attendance was also not mandatory. These are all explained by Adams' report. So that's why Britishers felt that we should take some initiative action and we should change the Indian style of schools. If you remember the last topic which we discussed in our class, new routines and new rules, where we see, where we read that कि किस तरीके से अंग्रेजों ने नए स्कूल्स सेटअप किए, नए स्कूलों के लिए कानून बनाए और उन कानूनों को इम्प्लीमेंट कैसे किया. आई होप यू हैव रिमेम्बर्ड माई डियर स्टूडेंट, एज यू नो दैट द ब्रिटिशर्स अपॉइंटेड अ पंडित टू ऑब्जर्व एटलीस्ट 5 स्कूल्स विच इज सिचुएटेड इन विलेज that they were taking initiatives, that rules which was set up by Britishers or not. If the schools, they were not taking initiative, the new rules, new routines, then Britishers, they took strict action against them. They stopped their government aids or they banned the facilities which was given by the government. I hope you are getting what I am telling you, my dear student. इन चीजों के आधार पर यदि आप बात करेंगे तो आपको एक चीज, एक व्यू प्रॉपरली दिखेगा और वो ये कि किस तरीके से ब्रिटिशर्स भारत में राज कर रहे थे और किस तरीके से उन लोगों ने भारतीय शिक्षा व्यवस्था को बदलने का प्रयास किया और बहुत हद तक बदला भी. अगर आपको याद होगा तो मैंने आपसे कहा था कि किस तरीके से वुड डिस्पैच आया और वुड ने भारतीयों को इस तरह से ट्रेन करने का प्रयास किया कि भारतीय विदेशों में बनी हुई वस्तुओं की मांग करें, विदेशी संस्कृति में अपने को कन्वर्ट कर लें और विदेशी संस्कृति का ही गुणगान करें. भारतीय संस्कृति को वो न केवल हेय दृष्टि से देखें, इन्फीरियर कॉम्प्लेक्स से इंडियन कल्चर को देखें, बल्कि वो उन्हें किक आउट भी कर दें. इससे अंग्रेजों को दो फायदे होने थे. पहला फायदा तो ये था ब्रिटिशर्स को कि उन्हें एक ऐसा वर्ग मिलेगा जो इंग्लिश में ट्रेंड होगा, जो उनके ऑफिसर, जो उनके ऑफिसेस के लिए क्लर्क का काम करेगा, जो उनके इतने बड़े इंपीरियल स्ट्रक्चर में डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट पे काम कर सकता था. और दूसरा ये कि चूंकि वुड ईस्ट इंडिया कंपनी के बोर्ड ऑफ कंट्रोल के डायरेक्टर थे तो उन्होंने विदेशी वस्तुओं, इट मीन्स ब्रिटेन में बने हुए वस्तुओं को भारत के लोगों के द्वारा यूज किया जाए और कैसे वो अधिक से अधिक मात्रा में अपनी वस्तुओं को भारत में बेच सकें, उन्होंने ये भी ट्रिक लगाया और भारतीयों को अपने तरीके से ट्रेन करने का प्रयास किया. My dear student, it is very clear and without any hesitation you have to understand that the Britishers by hooks, by crooks, at any rate, at any cost, they were imposing their new ideas, new routines, new regulations, new laws on the whole Indians. Even they were aware that in India there are so many poverty, but also they want to impose us. उसके बाद भी वो हमारे ऊपर इस तरह की चीजों को इम्पोज करना चाहते थे. तो इस तरह से आप उन चीजों को आसानी से समझ सकते हैं जो मैंने आपको बताया.
ये सब चीजें तो हम लोगों ने पढ़ा था। अब यहां पे जब भारत में नेशनल मूवमेंट स्टार्ट हुआ, भारत में राष्ट्रवादी आंदोलन चले, तो जब नेशनल मूवमेंट स्टार्ट हुआ इंडिया में, तो इंडिया में कुछ नेशनलिस्ट लीडर आए। उन नेशनलिस्ट लीडरों का मानना था कि अंग्रेजी भाषा भारत के लोगों को दास बना रही है, स्लेव बना रही है। इंग्लिश एजुकेशन हैज इनस्लेव्ड अस, इंग्लिश एजुकेशन हैज इनस्लेव्ड अस। English education had incentives, but as you know that I told you about the previous topic, the agenda for national education, agenda for national education, इस टॉपिक का ये सब टॉपिक्स था जहां पे भारतीय नेशनलिस्ट लीडरों ने ऐसा माना कि इंग्लिश एजुकेशन क्या कर रही है, हमें इंस्लेव कर रही है, हमें दास बना रही है। लेकिन एक ऐसा भी ग्रुप था जो ये मानता था कि इंग्लिश एजुकेशन was very useful for Indians. भारत जो अंग्रेजी भाषा है ये भारतीयों के लिए बहुत ही यूजफुल है, एक ऐसा भी वर्ग था जो ये मानता था। लेकिन ऐसे वर्ग के जो लोग थे, आई मीन टू से दैट दोज हु बिलीव दैट इंग्लिश इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द इंडियंस, दे वर क्रिटिसाइज्ड बाय द नेशनलिस्ट। व्हेन मिस्टर गांधी एंड टैगोर गिवेन द व्यू अबाउट द न्यू एजुकेशन सिस्टम, मिस्टर गांधी नाइदर क्रिटिसाइज द इंग्लिश एजुकेशन बट ऑल्सो ही गिवेन द व्यू अबाउट given the view about the agenda for the national education, that how the national education should be. उन्होंने ये बताया कि किस तरह से नेशनल एजुकेशन होना चाहिए, और इस प्रकार जो ये विचारधारा थी, ये आइडियोलॉजी थी, वो अब भारत में नकारा जाने लगा। लेकिन इट इज वेरी स्ट्रेंज मैटर दैट नाउडे वी आर व्हाट कैरी ऑन दिस एजुकेशन सिस्टम, हम आज भी इसको क्या कर रहे हैं, ढो रहे हैं। भारत में आज भी अंग्रेजी भाषा में शिक्षा को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है लोकल लैंग्वेज में शिक्षा के कारण, बट टुडे द सेंस इज टोटली डिफरेंट। आज जो सोच है वो पहले की सोच से पूरी तरीके से भिन्न है। क्यों? क्योंकि पहले अंग्रेजों ने इंपीरियल पॉलिसी के थ्रू हमारे ऊपर अपनी भाषा थोपी, लेकिन आज ये हमारी जरूरत बन गई है। क्यों? क्योंकि एज यू नो, आई होप यू हैव रिमेंबर अबाउट, यू हैव रिमेंबर दैट पॉइंट्स वेयर वी डिस्कस अबाउट द फ्रेमिंग द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, where I taught you about that the language dispute, where I taught you about that the what happened with the linguistic provinces, भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की बात की गई थी। और फिर क्या हुआ जब पोट्टी श्री रामलु ने 54 दिनों की भूख हड़ताल के बाद, हंगर स्ट्राइक के बाद गांधीयन लीडर ने अपनी जान दे दी, पूरा देश जल उठा,
और अब भारत में भाषा के आधार पर भिन्न भिन्न प्रांतों के गठन की बात की जाने लगी। माई डियर स्टूडेंट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू शुड नेवर फॉरगेट दैट कि वॉट आई एम सेइंग यू। तो आज भारत में अलग अलग प्रोविंसेस हैं, उनकी अपनी अलग अलग भाषा है। भारत में 500 से भी ज़्यादा भिन्न भिन्न प्रकार की भाषा बोली जाती है। इट मीन्स इन इंडिया मोर देन 500 लैंग्वेजेस दैट वॉज यूज बाय द पीपुल, द सिटीजन ऑफ इंडिया, भारत के लोगों के द्वारा इस भाषा का प्रयोग किया जाता है, किया जा रहा है। तो आज की ज़रूरत है कि हम अपनी भाषा को अंग्रेजी में बना के रखें। आज वो चीज़ें जो हमारे ऊपर थोपी गई थी, अब वो हमारे लिए आवश्यकता बन गई है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण बात है विच यू शुड अंडरस्टैंड, जिसको आपको सोचना और समझना चाहिए। डियर स्टूडेंट, that is not the problem of the English language, that is the problem of unity and diversity in India. हमारे देश की विभिन्नता में एकता को बनाने के लिए आज हमारे पास कोई अपनी एक लैंग्वेज नहीं है। जब आप सीनियर क्लास में आएंगे तो आपको वहाँ दिखाई देगा कि किस तरीके से भाषा के आधार पर आपस में लोग लड़े, किस तरीके से लोगों ने भाषाओं के आधार पर उन चीज़ों पर प्रश्न चिन्ह उठाया, हिंदुस्तानी भाषा को राष्ट्रीय भाषा में कन्वर्ट होने से रोका। इसीलिए आज हमारी मजबूरी है कि हम अंग्रेजी में। तो इस तरह से जिस विचारधारा के लोग थे इंग्लिश एजुकेशन इंपॉर्टेंट हो, उन लोगों की बातें धीरे धीरे क्या की जाने लगी, नकार दी जाने लगी। और भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान कई सारे स्कूल्स, गांधी जी ने इस पर अपने व्यू दिए। गांधी जी ने कहा कि हमें अपनी भाषा में एजुकेशन सिस्टम को डेवलप करना चाहिए। आई होप यू हैव रिमेम्बर वेयर आई टोल्ड यू दैट व्हाट इज द इम्पोर्टेंट ऑफ द नेशनल लैंग्वेज एंड द नेशनल एजुकेशन सिस्टम अकॉर्डिंग टू मिस्टर गांधी। महात्मा गांधी आर्ग्यूड दैट द कॉलोनियल एजुकेशन created a sense of inferiority in the mind of the Indians. It made them see the Western civilization as superior and destroyed the pride they had in their own culture. Gandhi ji ka manna tha ki jo angrezi bhasha hai, jo imperial education system hai, ye bhartiya logon ke man aur mastishk mein sthit apne sanskriti ki bhavna ko क्या करती है, इंफीरियर फील कराती है। और साथ ही साथ भारतीय संस्कृति को ये नष्ट कर रही है, भारतीय संस्कृति के गौरव को ये समाप्त कर रही है। देयर वॉज पॉइजन इन द एजुकेशन सेड महात्मा गांधी, इट वॉज सिनफुल, इट वॉज इनस्लेव इंडियंस। कहता है कि सबसे बड़ी बात यह है कि इस शिक्षा व्यवस्था में एक जहर है, जो शिक्षा व्यवस्था एक जहर के समान है। क्यों? क्योंकि ये यहां के लोगों के अंदर की उस भावना को समाप्त कर दे रही है जिसमें अपने देश के प्रति गौरव और अपने देश के प्रति सम्मान का भाव सन्निहित है, ये उसे नष्ट कर दे रही है। इस ये शिक्षा पाप युक्त है, पापों से भरी हुई है, जो भारतीयों के मन और मस्तिष्क को बदल दे रही है। गांधी जी ने बड़े लॉजिकली तरीके से इन बातों को उन्होंने काटा। गांधी जी ने कहा कि इंडियंस एजुकेशन दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द इंडियंस, व्हाई, बिकॉज ऑन द बेसिस ऑफ दैट इंडियंस with the help of their own education system, the local education system, they would be trained and they felt pride and honor for their own culture.
सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट इंडियन शुड बी क्या ट्रेन किया जाए उनको भारतीय भाषा और भारतीय संस्कृति में. इट कास्ट एंड इविल स्पेल ऑन देम चार्म्ड बाय द वेस्ट द अप्रिसिएटिंग एवरीथिंग दैट केम फ्रॉम द वेस्ट. इंडियंस एजुकेटेड इन दीज इंस्टीट्यूशन बिगेन एडमायरिंग ब्रिटिश रूल. महात्मा गांधी वांटेड एन एजुकेशन दैट कुड हेल्प इंडियंस रिकवर देयर सेंस ऑफ डिग्निटी एंड सेल्फ रिस्पेक्ट. ड्यूरिंग द नेशनल मूवमेंट ही अर्ज द स्टूडेंट टू लीव एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इन ऑर्डर टू शो टू द ब्रिटिश दैट इंडियंस वर नो लॉन्गर विलिंग टू बी इंस्लेव. गांधी जी ने भारतीयों को भारतीय भाषा और भारतीय शिक्षा पद्धति में ट्रेंड होने की बात कही. राष्ट्रीय आंदोलनों में उन्होंने शिक्षकों के साथ साथ विद्यार्थियों को स्पेशली उन्होंने युवाओं को युवा विद्यार्थियों को क्या किया प्रोत्साहित किया उनसे ये बात कही कि आप लोगों को विदेशियों के द्वारा अंग्रेजों के द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय और संस्थानों को छोड़ देना चाहिए और आपको उन्हें ये एहसास करा देना चाहिए कि हम आपके स्कूलों में पढ़ के दास नहीं बनना चाहते, हम आपके अकॉर्डिंग ट्रेन नहीं होना चाहते. महात्मा गांधी अर्ज्ड स्टूडेंट टू लीव एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इन द ऑर्डर टू शो टू द ब्रिटिश दैट द इंडियंस वर नो लॉन्गर विलिंग टू बी इंस्लेव. महात्मा गांधी स्ट्रांगली फेल्ट दैट इंडियन लैंग्वेज आर्ट टू बी द मीडियम ऑफ टीचिंग. एजुकेशन इन इंग्लिश क्रिपल्ड इंडियंस एंड डिस्टेंस्ड देम फ्रॉम देयर ओन सोशल सराउंडिंग एंड मेड देम द स्ट्रेंजर्स इन देयर ओन लैंड. स्पीकिंग ऑफ फॉरेन टंग Despite in the local culture, the English educated did not know how to relate to the masses. Gandhi ji कहते हैं कि यदि आप English learning skill में train होंगे, यदि आप English education system के माध्यम से आप इंग्लिश मीडियम स्कूलिंग सिस्टम से डेवलप किए जाएंगे तो आप अपने यहाँ की संस्कृति आप अपने यहाँ की सभ्यताओं को कनेक्ट नहीं कर पाएंगे. आप उन चीजों को नहीं समझ पाएंगे जो आपकी संस्कृति का महत्वपूर्ण हिस्सा है और जो बहुत ही यूजफुल है. डियर स्टूडेंट इफ यू हैव रिमेंबर द स्टेटमेंट ऑफ द ओरिएंटलिस्ट स्कॉलर What they said, जो ओरिएंटलिस्ट थे वो क्या कह रहे थे इंडियन एजुकेशन सिस्टम के बारे में, उनका क्या मानना था. आई विल नॉट एक्सप्लेन हियर बिकॉज आई थिंक इन माई टू और थ्री क्लासेस आई वॉज डिस्कस द व्यू ऑफ ओरिएंटलिस्ट. वो सब यही कह रहे थे कि भारत को भारतीयों को भारतीय भाषा में ट्रेन किया जाए और ऐसा करने से न केवल अंग्रेजों को फायदा होगा बल्कि भारतीयों को भी फायदा होगा. अंग्रेजों को फायदा कैसे होगा, वो कहते थे कि अंग्रेज इससे भारतीय संस्कृति को समझ सकेंगे और जब वो भारतीय संस्कृति को भारतीय समाज को समझ जाएंगे तो भारत में रूल करने में उन्हें आसानी होगी, भारत पर शासन करने में उन्हें आसानी होगी. और वहीं दूसरी तरफ भारतीय भी अपनी भाषा अपनी लैंग्वेज को समझ करके अपने पुराने गौरव और अपनी पुरानी समृद्ध संस्कृति को समझ सकेंगे और अपने को गौरवान्वित महसूस करेंगे. इसलिए भारतीयों को किस भाषा में शिक्षा दी जानी चाहिए, तो कहते हैं कि भारतीयों को भारतीय भाषा में ही शिक्षा दी जानी चाहिए. ये बात ओरिएंटलिस्ट कह रहे थे, ये बातें हम लोगों ने पिछली क्लासेस में.
माय डियर स्टूडेंट, ये चीजें हमने आपको बताई थी वहां पे, और हमने वहां पे ये आपसे कहा था कि ओरिएंटलिस्ट इंडियन एजुकेशन सिस्टम को फेवर कर रहे थे, दे फेवर्ड द इंडियन एजुकेशन सिस्टम, इंडियन लैंग्वेजेस, एंड दे फील दैट इट इज द वन ऑफ द मोस्ट रिचेस्ट कल्चर. बट मिल एंड माइकाले टाइप इंपीरियल थिंकर्स, दे वर टोटली अगेंस्ट द ओरिएंटलिस्ट आइडियोलॉजी. और फिर नेशनल मूवमेंट तक आते आते गांधी जी की जैसे नेताओं के उत्थान के कारण एक बड़ा बदलाव आया. कहता है वेस्टर्न एजुकेशन, महात्मा गांधी सेड, फोकस्ड ऑन द रीडिंग एंड द राइटिंग रेदर देन ओरल नॉलेज. इट वैल्यूड द टेक्स्ट बुक रेदर देन लिव्ड द एक्सपीरियंस एंड द प्रैक्टिसेस नॉलेज, प्रैक्टिकल नॉलेज. गांधी जी कहते हैं कि जो वेस्टर्न एजुकेशन पश्चिमी शिक्षा प्रणाली है, गांधी जी कहते हैं द वेस्टर्न एजुकेशन, महात्मा गांधी सेड, इट वॉज फोकस्ड ऑन रीडिंग एंड राइटिंग रेदर देन ओरल नॉलेज. पश्चिमी जो शिक्षा है वो केवल रीडिंग और राइटिंग पे ही डिपेंड करती है, ओरल लैंग्वेज पे नहीं, ओरल नॉलेज पे नहीं. इट वैल्यूड टेक्स्ट बुक रेदर देन लिव्ड एक्सपीरियंस एंड द प्रैक्टिकल नॉलेज. ये किताबों में लिखी गई ज्ञान को ही बताती है, न कि अनुभवजन्य ज्ञान को. ही आर्ग्यूड दैट द एजुकेशन आर्ट टू डेवलप अ पर्सन्स माइंड एंड सोल. गांधी जी का मानना था कि शिक्षा को विकसित करना चाहिए व्यक्ति की आत्मा के साथ, व्यक्ति के ब्रेन के साथ, दिमाग के साथ साथ व्यक्ति की आत्मा में भी. वाह, इट इज द वेरी स्ट्रेंज मैटर. महात्मा गांधी आर्ग्यूड दैट एजुकेशन आर्ट टू डेवलप अ पर्सन्स माइंड एंड सोल. लिटरेसी आर सिंपली लर्निंग टू रीड एंड राइट बाई इट सेल्फ. It did not count as education. People had to work with their hands, learn a craft, and know how different things operated. This would develop their mind and their capacity to understand. Gandhi ji कहते थे कि भारतीयों को क्या करना चाहिए? Education केवल brain को develop करने का ही नहीं, वरन उसके हार्ट को भी डेवलप करने, उसके सोल को भी डेवलप करने का माध्यम होना चाहिए. व्यक्ति को सिर्फ और सिर्फ किताबों में लिखे गए ज्ञान को ही नहीं हटाना चाहिए, बल्कि प्रैक्टिकल नॉलेज के अकॉर्डिंग उसे भिन्न भिन्न वस्तुओं को चलाने का टेक्निकल ज्ञान भी होना चाहिए, जिससे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री डेवलप हो, आर्ट एंड क्राफ्ट के माध्यम से वो अपनी इनकम, अपनी रोजी रोटी चला सके. एज ए नेशनलिस्ट सेंटिमेंट स्प्रेड अदर थिंकर्स also began thinking a system of national education which would be radically different from the setup by the British. National movement के दौरान अब भारतीयों के एक वर्ग को ऐसा लगने लगा था कि भारत में भारतीय एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए जो भारतीयों को भारतीय स्टाइल में ट्रेन करे. गांधी जी ने अपने लगभग सभी मूवमेंट में, चाहे वो सिविल डिसोबीडियंस, चाहे वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हो या छोटे बड़े क्रिएटिव वर्क हो, गांधी जी ने दो तीन बातों पे बड़ा ध्यान दिया. उन्होंने लोगों को इसके लिए आगे आने की बात कही, उन्होंने एजुकेशन सिस्टम को डेवलप करने की बात की, उन्होंने विमेन्स कंडीशंस को उठाने की बात कही, उन्होंने विमेन कंडीशन पे ध्यान देने की बात की, उन्होंने एससी और एसटी जो डिस्क्रिमिनेशन था, सोशल डिस्क्रिमिनेशन, उसको कर्ज का सोसाइटी के लिए, और इसको हटाने की बात की. साथ ही साथ उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता की बात की. गांधी जी, एज यू नो दैट देयर मेन वेपन्स ऑफ नॉन वायलेंस सत्य एंड अहिंसा,
and then after Satyagraha, Satya Ahimsa and Satyagraha, that was weapon of Mr. Gandhi. It is also very useful in the present era. Nowadays we are facing a lot of difficulties, but if we will accept this, then I hope ki problem sort out ho jayegi. Aaj ke liye itna hi. Next class mein phir milenge, baatein karenge kisi ke bare mein. Goodbye and take care.